हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल एमके फार्मा। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं दोस्तों बेंजो कफ डीएक्स सिरप के बारे में। आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि बेंजो कफ डीएक्स सिरप क्या होती है, इसे किस कंडीशन में इस्तेमाल किया जाता है और क्या इसके साइड इफेक्ट्स होते हैं। जानेंगे कि कितनी कीमत देकर हम मेडिकल स्टोर से बेंजो कफ डीएक्स सिरप को खरीद सकते हैं। तो वीडियो में अंत तक जरूर बने रहें, तो कुछ भी ना करें। यदि आपने हमारे यूट्यूब चैनल इनके फार्मा को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम ऐसे ही दवाओं से रिलेटेड, मेडिसिन से रिलेटेड जानकारी, इंफॉर्मेशन आप लोगों को लेकर आते रहे। तो दोस्तों, सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं कि बेंजो कफ एक सिरप आखिर होती क्या है। बेंजो कफ एक सिरप एक कॉम्बिनेशन दवा होती है जिसका इस्तेमाल सूखी खांसी के इलाज में किया जाता है। यदि किसी व्यक्ति को सूखी खांसी चल रही है, बलगम जमा हुआ है, या फिर किसी प्रकार की एलर्जी हो रही है, जैसे कि छींके आ रही हैं, आंखों से पानी आ रहा है, नाक बह रही है, तो ऐसी कंडीशन में भी बेंजो का डीएक्स सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। बेंजो कप डीएक्स सिरप को नेक्सा वेलनेस कंपनी द्वारा बनाया जाता है, जिसे कि आप किसी भी नजदीकी मेडिकल स्टोर से एक 99 रुपए देकर खरीद सकते हैं। यदि हम बात करें दोस्तों इसके केमिकल कंपोजिशन की, तो आपको इसमें शैम्पू में तो फिर हाइड्रोक्लोराइड देखना, ट्राइनेफ्रेन हाइड्रोक्लोराइड देखने को मिलता है। साथ ही साथ आपको इसमें क्लोरफेनेमाइड मैलेट देखने को मिलता है। यदि हम बात करें दोस्तों बेंजो का एक सिरप के यूजेस की, यानी कि किस प्रकार बेंजो का एक सिरप को इस्तेमाल करना चाहिए, तो बेंजो का एक सिरप को आप सुबह शाम दोपहर तीनों टाइम इस्तेमाल कर सकते हैं। तीनों टाइम दोस्तों आप इसकी 10-10 ml की मात्रा ले सकते हैं। यदि आपकी उम्र 14 साल या उससे अधिक, यदि हम बात करें इसके जैसे, तो यूजर्स में आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ जो सूखी खांसी होती है उसके इलाज में इसका इस्तेमाल किया जाता है। बेंजो का ये एक सिरप का इस्तेमाल सूखी खांसी के इलाज में किया जाता है। साथ ही साथ यह एलर्जी के लक्षणों को भी ठीक करती है। एलर्जी के लक्षण जैसे कि यदि किसी व्यक्ति की आंखों से पानी आ रहा है, आंख बह रही है, छींके आ रही है, गले में जलन है, गले में इरिटेशन, तो ऐसी कंडीशन में बेंजो का एक सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। यदि हम बात करें दोस्तों इसके साइड इफेक्ट्स की, तो यदि कोई व्यक्ति बेंजो का एक सिरप का इस्तेमाल करता है तो उसे नींद आ सकती है, सर में दर्द हो सकता है, कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, किसी प्रकार की एलर्जिक रिएक्शन से देखने को मिल सकती है। ये कुछ साइड इफेक्ट्स होते हैं जो कि बेनिफिट्स ये एक सिरप का इस्तेमाल करने पर देखे जाते हैं। ये साइड इफेक्ट समय के साथ अपने आप से हो जाते हैं, यदि सही ना हो, ये साइड इफेक्ट्स बने रहे तो अपने आसपास के डॉक्टर से संपर्क करें। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हमने जाना बेंजो का एक सिरप के बारे में। आई होप कि आपको आज के वीडियो अच्छा लगा होगा। ये अच्छे लगे तो उसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।